हमका यार पहले है बता रहा हमका खांसी आवत है और तुम तब हो यहाँ रुको जरा खाली पानी हेलो खांसिया की बलाई कहाँ गया? डॉक्टर क्या चलाओ इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? खांसिया की बलाई आए तुमका हम कसे कह लेवा पकड़ी खांसी हो तुम पहुंच गया अरे भागे भागे घूमती हो जाड़े में यहाँ इतनी सर्दी है लड़का लोग यार चटवा देनी हो तुम्हें चक्कर में यहाँ घूमा लगती है बैठो उतर आओ यार अकेले ना छुटवाओ रे आओ अब हम नहीं बर्दाश्त कर पाइबा अब सीधे AK-40 90 डिग्री मारी